ये रिफ्रेशिंग ड्रिंक पी के आई एम वेरी श्योर आपके मुंह में ब्लास्ट होने वाला है। आई मीन फ्लेवर्स। सबसे पहले तो मलबेरीज लेने हैं, देने खलबत्ता लेकर मलबेरी एंड मिंट लीव्स को डालकर उसे अच्छे से कूट लेना है। देखो मराठी में तो इसे खलबत्ता कहते हैं, आपके लैंग्वेज में क्या कहते हैं तो कमेंट्स में जरूर बताना। एंड देन एक ग्लास लेकर उसमें मलबेरी की प्यूरी डालेंगे एंड देन उसमें ढेर सारा आइस डालकर लेमन स्लाइसेस डालेंगे एंड इसे टॉप करेंगे स्प्राइट के साथ। एंड इसे मिक्स करने के बाद आपको मिलेगा द रिफ्रेशिंग मलबेरी ब्लास्ट। मलबेरी का सीजन आ गया है, तो ये रेसिपी जरूर ट्राई करना एंड फॉलो मी फॉर मोर सच वीडियोस।